है ये ख़राब हो गया, नया लगाएंगे। तो कितना टाइम लगेगा सर्विस में? मैंने अपने बाइक का सर्विस करा लिया हूँ, तो थोड़ी सी सर्विस कराने आया हूँ। अभी इस बाइक को धुलवा रहा हूँ वॉशिंग सेंटर पे, फिर मैं सर्विस कराऊंगा, फिर आगे ले चलूँगा। आज चंडीगढ़ स्क्वायर दिखाऊंगा आप लोग। तो दोस्तों मैं अभी आ गया हूँ हेलो माजरा लाइट पॉइंट पे। ये नाजिर ऑटो सर्विस है, यहाँ पे मैं बाइक अपना सर्विस कराऊंगा। देख सकते हैं यहाँ पे कितनी भीड़ है, बहुत ज़्यादा काम है इनके पास। सारे कस्टमर संतुष्ट होकर जाते हैं यहाँ से। तो मैं अभी अंदर ले चलता हूँ आप लोग को, अपना सर्विस कराता हूँ, फिर दिखाता हूँ आप लोग को जो भी है यहाँ पे सेटअप नाजिर ऑटो हेलो माजरा लाइट पॉइंट पे। और ये पूरी टीम लगी हुई है भाई, देखो ये देखिए। अभी सर्विस करेंगे इस बाइक की। है भैया, देखिए कितने स्मार्ट है और फटाफट स्मार्ट तरीके से इस बाइक को भी सर्विस करेंगे। भैया नाम क्या है आपका? आमिर। आमिर भाई, आप कितने दिन से काम कर रहे हैं यहाँ पे? 4 साल से। भैया देखिए इनकी उम्र देखिए, और काम ना कस्टमर इतने संतुष्ट होकर जाते हैं ना, जैसे ये खुश है ना वैसे खुश मिजाज काम भी करते हैं। ये देखिए भाई फटाफट ये सर्विस करेंगे। भैया कितना टाइम लगेगा आपको? कितना टाइम लगेगा सर्विस में? पौन घंटा। ठीक है भैया, अच्छे से करना पूरा। वैसे मैं इनका रेगुलर कस्टमर हूँ, मैं जब से बाइक लिया हूँ जब से यहीं पे आता हूँ। बहुत अच्छा काम करता है, बट मैं सोचा चलो पुरानी जान पहचान है तो इनका एक क्लिप भी बना लेते हैं। दोस्तों ये है नाजिर भाई, नाजिर ऑटो रिपेयर जो है उसके मालिक हैं, एमडी हैं, जो भी कहिए। टोटल ये जो सेटअप है इनका ही है, ये इनकी पूरी टीम है। 5-6 लड़के इसके अंदर काम करते हैं। आप जब भी आएंगे यहाँ पे थोड़ा सा वेटिंग होगा, बट काम बहुत अच्छा करते हैं ये। कस्टमर बिल्कुल खुश होके जाते हैं यहाँ से। ये देखिए शांत स्वभाव, कितने प्यारे तरीके से ये अपने काम को अंजाम दे रहे हैं। ये है कुछ उधर अंदर सारे स्पेयर पार्ट्स मिल जाएंगे। ये भाई भी यहाँ पे काम सीख रहे हैं यहाँ पे। देखिए गाड़ियों की लाइन लगी हुई है यहाँ पे। ये पूरी टीम लगी हुई है। ये गोलू राजा है भाई, ये देखिए फेमस यहाँ का, इस शॉप का फेमस बंदा है। भैया नाम क्या है आपका? मेरा गोलू। गोलू गोलू। आपका भी गोलू नाम है? हाँ। ओ भाई डबल गोलू यहाँ पे। ये इस टीम का कैप्टन आमिर। भाई हो गया? हो गया। अरे चिकन उतार दियो। मुंडे सामने है। वो मैग्नेस के नाम से ही लाओ ना। इंडिकेटर का पार्ट है ये ख़राब हो गया, नया लगाएंगे इसमें। ये क्या काम करता है ये इंडिकेटर कंट्रोल करता है लेफ्ट राइट। उस्ताद पैसे बता दो। पैसे बताओ। ऐसे? हाँ सर्विस है और एक इंडिकेटर है और इंडिकेटर हो गया और एक फ्लैश इंडिकेटर, वो फ्लैश है।
पाँच सौ 590 हुआ टोटल। मैंने पैसे दे दिया है, मेरा काम हो गया, अब मैं चलता हूँ। भैया आपसे कुछ पूछना है मुझे। आप मतलब कितने दिनों से काम कर रहे हो यहाँ पे? 9 साल से। 9 साल से। हर तरह की बाइक मतलब आप काम करते हो? स्पेयर पार्ट्स भी मिलता है यहाँ पे? भैया मैं भी यहाँ पे ना आपका रेगुलर कस्टमर हूँ, 5-6 साल से तो आता हूँ। दोस्तों अगर आप लोगों को अपने बाइक का सर्विस वगैरह कराना है, इंजन का काम कराना है, A to Z कंपनी, तो आप ये नज़ीर ऑटो रिपेयर सेंटर है, हेलो माजर लाइट पॉइंट पे, यहाँ पे आ सकते हो। भैया आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताओ। 9872728358। तो आप लोग यहाँ पे आ सकते हैं। ये कॉन्टैक्ट नंबर मैं अभी डिस्प्ले भी कर दूँगा, और आप अपने बाइक का जो भी काम है, स्पेयर पार्ट्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे। दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने बाइक का सर्विस करा लिया हूँ, तो मिलता हूँ मैं आप लोग से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।